हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरुजी, बलगमी खांसी या जो हमारे शरीर के अंदर यानी हमारे सीने में, गले में जो एक बलगम बनता है, हालांकि किसी किसी पॉइंट्स या किसी किसी नजरिए से कहते हैं कि ये जरूरी भी है बनना, लेकिन जब ये ज्यादा बनने लगता है तो कहीं ना कहीं सांस तक को रोकने की क्षमता रखता है। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, ये बलगमी जो हमारे शरीर में जो बनता है, ये किस किस तरीके से नुकसान पहुंचा सकता है? देखिए, बलगम जब आपके फेफड़ों में सांस की नाली में रुकेगा तो ऑक्सीजन में कमी आएगी। हाँ बिल्कुल। ऑक्सीजन में कमी आएगी, आपका खून पूरा साफ नहीं होगा, आपको कई रोगों को निमंत्रण मिल जाएगा जी। और उसके बाद सिर में दिमाग के चारों तरफ पर्दे के आगे जैसे सर्दी में धुंध पड़ती है ऐसे छा जाता है। जी। तो आंखों की ज्योति पे, कानों में सुनने की आवाज पे और बालों पे इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। अच्छा। और बलगम, बात पित्त कफ तीनों नॉर्मल है तो हमें जिंदगी में रोग ही कोई नहीं है। बिल्कुल। जब कोई बढ़ जाता है, कोई घट जाता है तो रोगों की भरमार लग जाती है। इस बलगम को हमेशा के लिए समाप्त करने के लिए नीम के पत्ते, सूखी भांग के पत्ते, ताजे चने तो मौसम के अनुसार मिलते हैं, सूखे चनों को रात को पानी में भिगो दें, सुबह निकालें, उसके अंदर अरूसा के पत्ते और सिंधा नमक, ये सारी चीजें बराबर मात्रा में लेके कूट के पीस के जैसे आलू की टिकिया होती है ऐसे टिकिया बना लें इसकी जी। और फिर मिट्टी के 2 ढक्कन लें, उसके अंदर इसको टिकिया को रख के और जहाँ ढक्कन के जोड़ हैं वहाँ पे चिकनी मिट्टी कुम्हार वाली लगा के और 5 किलो उपले लें सूखे, जिसमें से आप 4 किलो तो उसके नीचे रखें, 1 किलो से ऊपर से उसको ढक दें और आग लगा दें। अब आग लगने से ये ढक्कन जो गर्म होंगे तो अंदर से वो जलेगा, जल करके उसकी राख बन जाएगी। ठंडा होने के बाद मिट्टी हटा के जो आपने आलू की टिकिया जैसा ये सारा टिकिया बना के उसके अंदर रखी थी, उसकी भस्म बनी होगी जी। इस भस्म को निकाल के छान करके किसी शीशी में रख लें। अब इस शीशी में से चने के दाने के बराबर, काले चने के दाने के बराबर 1 चम्मच शहद में मिला के सुबह और इतनी शाम को देना शुरू करें। ऊपर से गाय का दूध है तो 15 से 18 डिग्री गर्म होना चाहिए, वो पी लें। बकरी का दूध है तो पी लें या फिर सोयाबीन का दूध बना के पी लें। भैंस का दूध या जो आर्टिफिशियल दूध आते हैं ये बिल्कुल नहीं तो रोग घटने के बजाय बढ़े, क्योंकि इसमें केमिकल मिला होता है। और ये इतना जबरदस्त नुस्खा है कि जिसको हर थोड़ी थोड़ी देर बाद ऑक्सीजन देनी पड़ती है, हीलर देना पड़ता है, और 1 खुराक लेने के बाद इसका हीलर समाप्त हो जाएगा, उसको नॉर्मल सांस आना शुरू हो जाएगा। आज पूरे संसार के अंदर मैंने ये सिद्ध कर दिया कि चाहे एलोपैथिक है, चाहे आयुर्वेद है, चाहे यूनानी है, चाहे होम्योपैथिक है, इनमें डॉक्टरों का कसूर नहीं है, कसूर है उन कंपनियों का जो दवाइयां बनाती है। इसमें किसी रोग की पूरी दवाई का नुस्खा पूरा नहीं है, परंतु स्वस्थ विचार एकमात्र आश्रम ऐसा है कि इसमें हर एक रोग के नुस्खे जो दवाइयों के अंदर पूरे हैं। और मुझे 10,000 जड़ी बूटियों की पहचान है जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ। तो आज मैं डांके की चोट पे कहता हूँ कि संसार में ऐसा कोई रोग नहीं है जिसको मैं समाप्त नहीं करता।
और आपने टीवी के माध्यम से देखे होंगे, जैसे दवाइयाँ बेचने वाले बड़े बड़े एक्टरों को, क्रिकेट खेलने वालों को, इनसे एडवर्टाइजमेंटें कराते हैं और करोड़ों रुपए देते हैं। ऐसे हमारे पास नहीं है। हम ओरिजिनल इंटरव्यू दिलाते हैं, उसी से दिलाते हैं जो अपने आप कहता है कि मैं ठीक हो गया, मैं चाहता हूं कि जिसमें मेरे भाई को बीमारी मेरे जैसा न तड़पे, मेरे जैसा निरोग हो जाए, उनके इंटरव्यू हैं। और कोई लाख लपेट नहीं है, किसी जबरदस्ती इंटरव्यू नहीं दिलाया जाता। जो अपनी इच्छा से इंटरव्यू देना चाहता है उसी से इंटरव्यू दिलाया जाता है। और आज मेरे पास सुप्रीम कोर्ट, लोअर कोर्ट, हाई कोर्ट के जजों के जजमेंट है, जिन्होंने दवाई खा के अपने आप को बिल्कुल रोग मुक्त किया। और आज मैंने पूरे संसार से एक निवेदन किया कि जिसका उपचार कहीं नहीं उसका उपचार मेरे पास है, और जड़ी बूटियों से है। मैं किसी भी दवाई में केमिकल नहीं मिलाता, और ये मेरी दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, और मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने की। मैं किसी की बनी बनाई दवाइयाँ नहीं बेचता, और दवाई भी मैं उसी रोगी को देता हूँ जिसका नाड़ी परीक्षण करता हूँ। मार्केट में मेरी दवाई आपको कहीं नहीं मिलेगी। और आज मैंने पूरे संसार से सिद्ध कर दिया कि जिसका उपचार कहीं नहीं उसका उपचार मेरे पास है। परंतु यहाँ आने का नियम है कि जिस दिन आपने आना उस दिन बुधवार नहीं होना चाहिए। बुधवार को मैं छुट्टी रखता हूँ। गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आप आते हैं तो पैर के तलुए से सिर के बाल तक का कोई भी रोग है, उसका MRI, CT स्कैन, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी, सब कुछ 5 सेकंड में हो जाते हैं। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाती है सब दवाइयाँ इकट्ठी दी जाती है। इन दवाइयों का वजन 15 किलो से लेकर 20 किलो के बीच का होता है, 15 दिन की दवाई का। यही दवाई आप नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं, तो जिस दिन आप आश्रम में आते हैं उसी दिन 20% आराम तो आपको परमानेंट मिल ही जाता है।